अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू जी। जैसे कि तुहानू पता है भी एक वीडियो पहली में तुहानू दिखाया थी भी ट्रैक्टर जड़े ना और आली जगह ते लाजमी फस जाते हैं। कनोला सी कनोला कढ़िया कढ़ने तो बाद हुण ट्रैक्टर फस गया। हुण ट्रैक्टर ला के मी है 375 ये ला के तो हम कढ़न लगे टोचन पान लगे। टोचन पा के तो फिर निकलेगा। उन्हें भी बैक गेयर लाना है। तो दौड़ लगन लगा है जिसे देख रहे हो। इधर दौड़ लेसी उन्हें बैक दौड़ लाना है। लो जी एक झटके च निकल गई। निकल गया जी।